दूसरों को बेवफा कहने वाले हम खुद बेवफा हैं। आप खुद बताए कि सारा दिन हम बेवफाई नहीं करते तो और क्या करते हैं। बेवफाई किसे कहते हैं? जिससे आप मोहब्बत के दावे करें, जब वो बुलाए और आप ना जाए। तो फिर वो हर शख्स जो नमाज नहीं पढ़ता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बुलाता है और वो जाता नहीं है, तो वो बेवफाई नहीं तो और क्या है।